भाइयों घर। तो बोलो बजरंग बली की जय। देखो दुकानें लगना स्टार्ट हो गया है। ये देखो खूबसूरत दुकानें। और दादा हमको रास्ता दो, और जगह जाए है तो दादा हमको रास्ता दे दो। ये लस्सी वाला है, देखो यहाँ बगल लेफ्ट में बढ़िया लस्सी देता है वो भी। गुरुद्वारा चौक, माउंटेन चौक या फिर द्रोणाचार्य जी का चौक। द्रोणाचार्य परशुराम है यार, भगवान परशुराम जी के नाम से है ये चौक। परशुराम चौक नाम है, उसको याद रखना परशुराम चौक। भगवान परशुराम जी के नाम से चौक का नाम पड़ा है परशुराम चौक। परशुराम चौक से होते हुए हम आए और हम जाएंगे दिल आया है बहार अपना पकड़ा क्या कहना मेरे हम ये है दोस्तों रिस्पना पुल। देखो ठीक सामने जहाँ वो बोर्ड लगा है ब्लू कलर का, वही रिस्पना पुल है वो। ये समझ लो आप, कितने सारे कबूतर एक साथ जा रहे हैं। ग्रुप में चीज़ें होती है ना अच्छी लगती है। इधर तो मैं बाहर में होता है, आप रखा होगा अच्छी बात है। ये आ गया रिस्पना पुल। विधानसभा आगे से है, फिलहाल हम लोग विधानसभा में जाएंगे। क्या व्यू है, देख सूरज डूब रहा है, सनसेट हो रहा है, कितना शानदार दिख रहा है एकदम लाल। चलो खुद से देखते हैं, तब तक दूर नहीं जाएगा। वो देखो भाई कितना शानदार लग रहा है। ए भैया बिल्डिंग के पीछे छुप गया हो, बिल्डिंग के पीछे छुप गया रे, बिल्डिंग के पीछे छुप गया। अगर आजा आगे आजा आगे आजा आगे आजा आ गया देखो आ गया, नहीं आया। अरे देखो भाई सूरज देखो लाल सा सूरज शर्माता है वाला। हो जाओगे छुप के इस बिल्डिंग के बाद तो तुम दिख नहीं जाओगे, दिख गए ना भैया।
एक फ़ोटो लेनी थी, कोई टोक ना दे यार बस। सूरज बाबा, सूरज बाबा क्या दिख रहे हैं? चार चांद लगा देते हैं। साफ साफ कभी इधर कभी उधर छप रहा है।